सर राइट से स्टार्ट करो ना, राइट से स्टार्ट करो सर। सर वेरी ग्रेट। अरे देख रहे हो ना, सबको बैठिए। दिलीप भाई थोड़ा पीछे हो। मैडम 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 जी, मैडम जी राइट में, राइट में, राइट में, सामने राइट का, सामने लेफ्ट, सर सामने, सर सामने, आगे सर इकडे बघा, जरा खाली पण, खाली पण बघा। आले की स्ट्रेट सर, वरती लेफ्ट साइडला। हॅलो लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड दादा। अयो सर लेफ्ट साइड, सर लेफ्ट साइड, सर इकडे इकडे अच्छे, सर इकडे सामने अक्षय का समोर बैठ के लास्ट टाइम वाला सर बैठ के अक्षय का सामने सनन साइड में सर एक वेगळे पोज टेबल टेबल पे बैठे सर राइट से राइट से सर राइट से राइट से क्या क्या समोर समोर सर लेफ्ट साइड सर सर आलो के जाते तेरा दिन से यार वेगळे पोज जरा वेगळा पोज दे ना सर समोर इकडे समोर अच्छे सर राइट में, राइट में सर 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 राइट सिंगल सोलो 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 ओ मैडम यू वांट टू डू इट डिफरेंट Alton Cherry is really very fun. I'm looking there. Rolling? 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 Let's start. Rolling. ये रेनकोट वाला माइक इसका बारिश की ओके या हु इज गोइंग टू आस्क क्वेश्चन 2016 में स्टार्ट हुआ सामने है ना But that day you had come, no? Sir, yeah. This is for digital, indianexpress.com. But you have finished your... That was for print. Oh, okay. Barabara, rolling. Sir, 2016 has started on a great positive note for you. How do you see this year panning out? And with Rustam coming and a great buzz being created on the social media and among fans, what do you have to say? Well, since I've been in this industry, all years have been very good. For me, being in this industry is very big. So I wouldn't say ki any year has been bad because that'll be not right on my part. So yes, this film, I hope it comes out and turns out to be a good movie and people like it because the expectation is there. People want to see it, and I just pray that people like it. So whenever you have donned the uniform, you know, the reaction has been extremely good from your fans and the audience. So this time around, it's the navy uniform. So what is the feeling like? Feeling is when you wear a uniform, the feeling completely changes. You feel very responsible. You feel very proud about the responsibility what you have. So it has been a great honor to wear a navy uniform, and I'm glad people like it at the moment. Yeah. So there is a lot of support coming in from the industry. Ranveer Singh. तो तू ही पूछेगा. कोई और नहीं. सर यही सवाल. सर Ranveer Singh's video has been trending a lot. There are others. Salman also did. Sir, what is your reaction when you saw all those videos? I
mean? Oh, well, it's great when the industry supports you, and I'm very thankful to Salman for starting this whole thing, and then I'm very thankful to Ranbir, Sonakshi, Karan Johar, Sonam. So things have been, it is nice to see the whole fraternity coming together and doing this. So I'm very, very thankful to them. Sir, 6 din bache hain film ki release ke liye. To ab kya strategy rahegi regarding promotion and all? Ki har din kuch na kuch naya aa hi raha hai. I don't know. Z wale bata sakte hain. Very good. Z wale bata sakte hain. Kriyaj entertainment wo bata sakte hain. Because every day we get a sheet ki kal ye karna hai. अक्षय सर, आपका जो लुक है काफ़ी काफ़ी अलग लुक है, तो क्या कहना चाहेंगे, क्या इंस्पिरेशन इंस्पायर किया आपको इस लुक के लिए, और किससे इंस्पिरेशन ली थी आपने लुक के लिए? इस फिल्म के अंदर, लुक के अंदर जो खास करके जो मेरी मूछें हैं, वॉज इंस्पायर्ड बाय माय मैनेजर्स फादर, शी इज़ अ पारसी. सो उनके मैंने पिताजी की तस्वीर देखी थी जब, जो कि उनकी शादी में खिंचवाई गई थी, तो वो इंस्पिरेशन थी. सर, जैसे आपने अभी शादी का जिक्र किया, तो शादी का एक जो पार्ट है फिल्म में जहाँ पर इलियाना और आपकी शादी हो रही, तो वहाँ पर जूनियर आर्टिस्ट का नहीं लेकिन असली में पारसी लोगों को बुलाया गया, तो उस इंसिडेंट के बारे में कुछ बताया सर? बस यही है कि उस वक्त इट वॉज सो नाइस टू सी ऑल द पारसीज देयर, एंड जितने भी लोग आप देखोगे उस मैरिज के अंदर, छोटा सा सीन है, कोई बड़ा सीन नहीं है, लेकिन सबके सब पारसी आए हुए थे, एंड वी वर ऑल वेरी हैप्पी. And it felt like a Parsi wedding, so the scene was very real. Koi compliment mila unse aapko? Yeah, bahut sare mile, they loved your look in it. Yeah, so I'm just figuring out the way word and the way he said it. Akshay, tum Parsi kapdon mein acha lagta hai. Social networking site pe jis tarike ka promotion chal raha hai. Sorry. हाय भावना फ्रॉम जी न्यूज़. हाय. जिस तरीके का प्रमोशन चल रहा है, जो भी हम बात कर रहे थे सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे, जो वीडियो वायरल हो रही है, ऐसी चीज़ें कितना हेल्प करती है फिल्म को प्रमोट करने में? प्लस इन सब चीज़ों में आई थिंक पैसा उतना स्पेंड नहीं होता, और आज के टाइम में फिल्मों के प्रमोशन के लिए एक अलग बजट निकाला जाता है, सो क्रिएटिविटी भी है प्लस पैसा भी सेव हो रहा है. हाउ डू यू थिंक इट हेल्प फिल्म? काफ़ी हेल्प होता है. जैसे आपके उनके फैंस होते हैं, वो देखते हैं, एंड दैट दे आर सेइंग कि यू शुड गो एंड वॉच इट. So they are supporting the movie, so काफ़ी कुछ help होता है. And whose idea was it? Whose idea was this? This idea, it just happened that Salman did it and that's it. Akshay, since 12th is just around the corner, give us your 5 reasons to watch this film first day first show. Well, it's a different subject. It's a based on real life stories, and it's the first time somebody is playing a Parsi Navy officer. Neither has anybody played a main lead Parsi role or an officer's role. So, and plus, it's a subject which is going to be loved by women. And this subject is also going to be, I think so, it can save a lot of people's marriages, and can just. Akshay, ek release ho rahi hai, aur dusri taraf Mohenjo-daro release ho rahi hai. हाँ जी, प्रेशर, व्हाट इज द माय प्रेशर? ओके, नो प्रेशर कुछ नहीं है, बिकॉज ये बहुत बड़ा हफ्ता है, एंड आई थिंक दोनों फिल्में आ सकती हैं, एंड इट बी वेरी, बोथ द फिल्म्स कैन हैंडल द होल वीक, एंड दे बोथ कैन कम आउट एज विनर्स. सर, जैसे सोनू सर ने कहा, आपके दोस्तों ने आपकी मूवी प्रमोट की, चाहे वो सलमान हो या फिर सोनाक्षी हो, तो विल यू अरेंज अ स्पेशल स्क्रीनिंग फॉर देम? स्पेशल स्क्रीनिंग, विल यू अरेंज अ स्पेशल स्क्रीनिंग फॉर देम? इंडस्ट्री फ्रेंड्स. अक्षय, आपके सामने आमतौर पर देखा जाता है कि ऐसी फिल्मों के लिए जो एक्टर्स हैं बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन जो डिसिप्लिन की बात होती है, जैसे नेवी ऑफिसर्स हैं, वो पहले से ही अक्षय में था, ऐसा कहा जा सकता है? हाँ, डिसिप्लिन में मशक्कत नहीं करनी पड़ी? जी देखिए, मुझे समझ में नहीं आता, मैं सुबह रात को जल्दी सो जाता हूँ, सुबह उठ जाता हूँ, अगर उसे डिसिप्लिन कहते हैं तो हाँ जी, वो डिसिप्लिन है. टाइम पर पहुँचना, और टाइम पर पहुँचना तो इसको डिसिप्लिन नहीं, ये तो आपका मतलब आपको पहुँचना ही चाहिए, क्योंकि आपको पैसे मिलते हैं पहुँचने के लिए. ये क्या बात हुई, आप ऑफिस में पहुँचोगे कहोगे जी हम लेट आए, कोई बात नहीं, आपको तो पहुँचना ही पड़ेगा क्योंकि आपको पैसे मिलते हैं काम करने के.
Isha, what do you want to say about Akshay sir's discipline and acting?